डली रे घोड़ाने लगी आपस की बातों में। आनंद हो लगे काम में, हाथ मिले हाथों में। मिसरी कैसी डली रे लगी आपस की बातों में। ओ मिसरी कैसी डली रे लगी आपस की बातों। पड़े रे माथे ते नल्या रे करे से हरे रंग की हरियाली दो पोते तने त्यारे करे से धनकारी गरमाली एक मीठा एक श्यामरण की नाग शिकारी गहन के मालट पटहोरी जो कि मेवा कैसी नारी आए सेब अंगूर अरे सेब अंगूर लपेटन खातर केड़ा के पात्या में। मिसरी कैसी गली रे घुलने लगी आपस की बातों में। आनंद हो लगे काम में, हाथ मिले हाथों में। मिसरी कैसी गली घुलने लगी आपस की बातों में। मिसरी कैसी बहुत ही आदरणीय रामअवतार प्रधान जी बहुत ही नाम पहले 100 रुपये से और मान सम्मान करते हैं। धन्यवाद। ये मोहन भाई पहलवान जी बहुत ही नाम पहले 100 रुपये से और मान सम्मान करते हैं। धन्यवाद। नंबर 2 पर के कहा दादा ने के कह दिया रूप हो रूप जनाना सजारे मरद पे जन तस्वीर लकड़ेगी ओ जती रह सती का मेले होने की समय आने के मिलेगी। एक बते झटका सा लगा उलटी सी पड़ेगी नोट की नरम कलाई हाथ लागते मुड़ेगी माने छील के चश्मान छिड़क करे से बालक की लाता में। मिसरी कैसी गली रह घुलने लगी आपस की बातों छम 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 अरे छम छम छाने नने करती चाले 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 छबीली ओ राधेगियर दी काया के माँ दही करे दी ढीली होठ पर के पान की लाली
शकल करने की अरे शकल करण की अकल करे ते आगी बे माता में मिसरी कैसी डली घुलने लगी ओहो आपस की बात हरिओम कौशिक साहब शर्मा जी बहुत ही नाम पहले हजारों रुपए पार्टियों को दिए 100 रुपए से और मान सम्मान किया। आखिर में क्या कहा क्या बताया अरे आए का दर कर ले यहाँ माने पढ़ाई ओसे हो सती रह सती के हृदय ऊपर खुद चतराई ओसे कवि मानस ने छंद खड़न की तुरंत सपाई ओसे मान सिंह के फीके रंग की कमर सनाई ओसे लखमी चंद चरी लक्ष्मी चंद के सतगुरु जी के हरदम गुण गाता में मिसरी कैसी डली घुलने लगी आपस की बात हाथ मिले हाथा में मिसरी कैसी डली घुलने लगी आपस की बात में ओ मिसरी कैसी डली घुलने लगी आपस की